السلام ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء في ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. محترم حضرات حاضرین و سامعین کرام، آپ کے سامنے سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کی آیات تلاوت کی گئیں اور اللہ تعالیٰ نے اس میں انسانوں کے اس بدبخت گروہ کا ذکر کیا ہے جس نے پوری انسانیت کو تباہ کر رکھا ہے، روئے زمین میں فساد مچا رکھا ہے، جو اللہ کے نیک بندوں کو بے وقوف تصور کرتے ہیں اور اپنی چال بازی اپنے مکر و فریب کو اچھا سمجھتے ہیں. یہ وہ گروہ ہے جو منافقین کا گروہ ہے. میں نے اس سے پہلے عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کا ذکر خیر چار آیات میں فرمایا اور کفار کا ذکر شر صرف دو آیات میں فرمایا اور منافقین کے لیے پورا رکوع وقف کر دیا. کیوں وقف کر دیا؟
ताकि अहले ईमान उनसे होशियार रहें, उनसे डरे और बचे रहें। उनके अंदर जो जिबिल्लत, फितरत और आदत है, उस आदत से, उस सिफत से दूर रहें, क्योंकि ये वो गरोह है जिससे लोग आसानी से धोखा खा जाते हैं। कुफ्र इस्लाम के खिलाफ बिल्कुल खुली चीज़ है, काफिर मुसलमान के खिलाफ बिल्कुल खुला हुआ है, आसानी से समझ में आते हैं। लेकिन मुनाफिक वो अपने अकीदे के एतबार से भी धोखा देता है और अपने अमल के एतबार से भी धोखा देता है। अकीदे के एतबार से इस तरह कि वो ये कहता है कि हम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाए, जबकि अल्लाह ताला गवाही देता है कि ये झूठे हैं, ये मोमिन नहीं है। और अमल के एतबार से इस तरह से कि जब ये मुसलमानों के पास पहुंचते हैं तो उनसे ये कहते हैं कि अरे साहब, हम तो आपके साथी हैं, हम मोमिन हैं। और जब ये अपने सरदारों के पास, चाहे वो मुनाफिकीन के सरदार हों, चाहे वो यहूद के सरदार हों, चाहे वो कुफारे मक्का के सरदार हों, ऐसे ही हर दौर में जो बातिल के सरदार हैं उनके पास जब पहुंचते हैं तो वो ये कहते हैं, साहब हम तो इन मियाँ जी लोगों से मजाक कर रहे थे, मुल्ला जी लोगों को बेवकूफ़ बना रहे थे, इनके पास अकल नाम की कोई चीज़ तो है नहीं, हाँ उनको बेवकूफ़ बना रहे थे। ये कैसे बेवकूफ़ हैं कि दीन की खातिर इन्होंने अपना घर बार छोड़ दिया, अपना रिश्ता नाता छोड़ दिया, अपने खेशो अकारिब छोड़ दिए, अपने ताल्लुकात छोड़ दिए, अपने मफादात छोड़ दिए। ये कौन करेगा, ये बेवकूफ़ आदमी करेगा इनकी निगाह में। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं ये खुद ही बेवकूफ़ हैं, इनको अपने नफ़ो नुकसान की खबर ही नहीं है। ये दुनिया की चंद रोज़ा ज़िंदगी के लिए आखिरत की दायमी ज़िंदगी को इन्होंने तबाह कर दिया है। ये ऐसे बेवकूफ़ हैं कि हिदायत जैसी कीमती चीज़ को गुमराही जैसी घटिया चीज़ से बेच दिया है। हिदायत जो इंसानों के लिए सआदत है, नेक बख्ती है, उसको इन्होंने गुमराही जैसी घटिया बदबख्त चीज़ से बेच दिया है। तो हकीकत में तो ये बेवकूफ़ हैं, दुनिया की हैसियत आखिरत के मुकाबले में क्या है। उमल हयात दुनिया फिल आखिरत इल्ला कलील, और दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में नहीं है मगर बहुत थोड़ी सी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तमाम इंसान और तमाम जिन्नात मिल करके एक चटियल मैदान में जमा हो जाएं, सब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर और क़यामत तक का आखिरी इंसान सारे जमा हो जाएं, ऐसे इबलीस से लेकर के और क़यामत तक का आखिरी जिन्नात और शैतान सब जमा हो जाएं, और जमा हो करके अल्लाह ताला से अपने तमाम मुतालबात मांगें जो उनके दिल में है, जो उनके ख्याल में है, जो उनकी आरजू है, जो उनकी उमंग है, सब मिल करके मांगें, तब भी अल्लाह के ख़जाने से इतना भी कम नहीं होगा जितना कोई सुई के नाके को समंदर में डुबो दे और उस नाके में समंदर से कितना पानी आता है उतनी भी कमी नहीं आएगी। तो ये उस आखिरत के मुकाबले में दुनिया का नफ़ा उठाना चाहते हैं, इसीलिए ये हरकत कर रहे हैं। और ये वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत को गुमराही से बेच दिया है। तो हकीकत में इंसानों का सबसे बदबख्त गरोह ये मुनाफिकीन ही है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इन पर पूरा रुकू वक्फ कर दिया, पूरा का पूरा रुकू इनके लिए, इसलिए कि मुसलमान इनसे चौकन्ना रहें, इनसे मुतनब्बा रहें और इनसे गाफिल ना हों। और ख़ास तौर से वो मुनाफिक जो अकीदे में जिसके बिगाड़ है, अकीदे ही में अल्लाह पर वो सही ईमान नहीं रखता, रसूलुल्लाह सल्लम पर ईमान नहीं रखता, किताब पर ईमान नहीं रखता, यौम आखिरत पर ईमान नहीं रखता, अकीदे के एतबार से बिगाड़ है, तो उसके लिए तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया है इन्नल मुनाफिकीन फिद्दर्किल असफली मिनन्नार, यकीनन मुनाफिकीन
जहन्नम के सबसे निचले गढ़े में होंगे। तो ये मुनाफिक फिल अकीदा हुआ, लेकिन एक निफाक फिल अमल है मेरे भाइयों और दोस्तों, हमें उससे भी बचना चाहिए, क्योंकि निफाक फिल अमल हमारे यहाँ मौजूद है, हम में आप में इन में उनमें सब मौजूद है। वो कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अलामतुल मुनाफिक थलाथ, इज़ा हद्दथ कज़ब, व इज़ा उतमिन खान, व इज़ा आहद गदब, व फी रिवायत व इज़ा खासम फजर। मुनाफिक की तीन अलामतें हैं, ये अमल वाली, जब वो बात करता है तो झूठ बोलता है, जब उसको कोई अमानत सौंपी जाए, रुपए पैसे की अमानत हो, किसी सामान की अमानत हो, किसी राज की अमानत हो, किसी को किसी ने राज बता दिया अपने तक रखना, वो भी अमानत है। तो जब कोई अमानत सौंपी गई तो वो उसमें खयानत कर जाए, खुर्द बुर्द कर दे, और जब वादा करे तो वादा खिलाफी करे, और जब लड़ाई झगड़ा करे तो उसमें गाली गलूज बकने लगे। तो ये चार अलामतें हैं, इसीलिए दूसरे हदीस में फरमाया अरबा मन कुन्नफी काना मुनाफिकन खालिसा। चार खसलतें ऐसी हैं जिसमें पाई जाएं तो वो खालिस मुनाफिक हो गया, और अगर उसके अंदर एक खसलत पाई गई तो उसके अंदर निफाक की एक खसलत पाई गई। मेरे भाइयों और दोस्तों, हम गौर करें, कहीं ऐसा तो नहीं होता बात करते करते हम झूठ बोल देते हैं, किसी से कुछ वादा किया, खास तौर से कारोबारी लोगों का मामला होता है, वादा किया वादा खिलाफी कर गए। बशरी तकाजे के नाते, इंसानी तकाजे के नाते आपस में थोड़ी सी तू तू मैं हो गई तो गाली गलूज बकने लगे। तो किसी ने कोई अमानत दे दी, उसमें खयानत कर दी, अगर ये खसलत पाई जाती है तो निफाक फिल अमल की कोई खसलत पाई गई, और निफाक फिल अमल भी ये हल्की चीज़ नहीं है, ये सब कबाइर हैं, कबीरा गुनाह है, और अगर कोई आदमी इनको नहीं छोड़ता है तो धीरे धीरे उसका दिल सियाह हो जाता है, ऐसा सियाह हो जाता है कि फिर उस पर मोहर लग जाती है, मोहर लग जाती है तो फिर हिदायत को कबूल नहीं कर सकता, फिर वो हमेशा हमेशा के लिए रादे दरगाह हो जाता है, अल्लाह की बारगाह से ठुकरा दिया जाता है। तो इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, इसे हम हल्का ना समझें, चलो झूठ बोल करके कुछ फायदा उठा लें, हाँ, या अमानत में खयानत हो गई, या वादा करके मुकर गए, मेरे भाइयों ये बड़ी बुराइयां हैं, सब गुनाहे कबीरा हैं और निफाक फिल अमल की अलामत है। तो अल्लाह ताला ने लोगों को मुतनब्बा किया वमिनन्नास मन यकूल, और लोगों में से बाज वो हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान ले आए, वमा हुम बिमुमिनीन, सच्ची बात यह है कि वो मोमिन नहीं है, युखादिउनल्लाह वल्लज़ीना आमनू, ये अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं और उन लोगों को धोखा दे रहे हैं जो ईमान लाए हैं, ये उन्हें धोखा दे रहे हैं, अल्लाह को धोखा देते हैं, अल्लाह को क्या धोखा देंगे, सब कुछ अल्लाह के इल्म में है, वो अलीम बिज़ाति सुदूर है, वो दिल में जो ख्यालात पलते हैं, धड़कन में जो बातें होती हैं, अल्लाह उससे भी वाकिफ है, वहुस्सिलमा फिस सुदूर, जो सीनों में है कल क़यामत में सब हासिल कर लिया जाएगा, जाहिर कर दिया जाएगा, तो अल्लाह को क्या धोखा देंगे और मोमिनीन को क्या धोखा देंगे, इसलिए कि मोमिनीन का वाली और मोमिनीन का मददगार कारसाज तो अल्लाह है, आर्जी तौर पे थोड़ी देर के लिए धोखा दे सकते, मुस्तकिल तौर पर धोखा नहीं दे सकते, फिर क्या होगा, ये दरअसल अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, इसलिए कि ये अपनी दुनिया भी खराब कर रहे हैं और अपनी आकिबत भी खराब कर रहे हैं, अपनी आखिरत भी खराब कर रहे हैं, तो ये अपने आप को धोखा दे रहे हैं।
वमा यशऊरून, लेकिन ये ऐसे अहमक और बेवकूफ़ हैं, इनकी अकलें ऐसी मार दी गई हैं कि ये हलाल और हराम में तमीज़ नहीं कर पा रहे हैं, अच्छे बुरे में तमीज़ नहीं कर पा रहे हैं, इन्हें सूझबूझ ही नहीं है। फ़ी क़ुलूबिहिम मरद, इनके दिलों में शुकूक व शुबहात की बीमारी है, इनके दिलों में कुफ्र व निफाक की बीमारी है, इनके दिलों में इस्लाम के तई तरद्दुद है, और इसके साथ साथ इनके दिलों में शहवात की, गुनाहों की, मासी की महब्बत है। फिर जब इनके यहाँ ये सब कुछ है और ये अपने अमल से बुरे हैं, फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनके मर्ज में, इनके रोग में इजाफा कर दिया है और इनके रोग को बढ़ा दिया है। वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून, और उनके लिए तकलीफ दे अज़ाब है। क्यों? दुनिया में ये अपनी दानिश में अल्लाह को और अहले ईमान को धोखा दे रहे हैं, अल्लाह की दावत को और उसके दीन को फैलने से रोकते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने रूए ज़मीन को अमन का गहवारा बनाया है, ये अपनी चालों से और अपनी तदबीरों से, अपने मकर व फरेब से, फितना व फसाद से भर रहे हैं, इसी वजह से इनके लिए दर्दनाक और तकलीफदेह आज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून, उस चीज़ की वजह से जो ये अल्लाह की किताब को, अल्लाह के रसूल को, अल्लाह की ज़ात को, यौम आखिरत को झुठला रहे। वही अकील ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, और जब इन मुनाफिकीन से कहा जाता है कि रूए ज़मीन में फसाद न मचाओ, किस तरह फसाद मचाना हुआ कि अल्लाह की नाफरमानी करके रूए ज़मीन में फसाद मचाते हैं, अल्लाह की मासियत का इर्तिकाब करके रूए ज़मीन में फसाद मचा रहे हैं, अल्लाह के बंदों को नेक रास्ते से रोक करके ज़मीन में फसाद मचा रहे हैं, तो इनसे कहा जाता है ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, रूए ज़मीन में फसाद न मचाओ। قالوا انما نحن مصلحون, तो ये कहते हैं अरे साहब फसाद और हम, हमारा फसाद से क्या ताल्लुक, انما نحن مصلحون, हम तो इस्लाह कर रहे हैं। जब उनसे कहा जाता है कुफार से दूरी बना के रखो, कुफार के तई अपनी हमदर्दियाँ और मोहब्बत ना रखो, मुसलमानों से मोहब्बत रखो, दीन की नशर व इशाअत का काम करो, तो क्या करते हैं मुसलमानों के साथ साथ ये काफिरों से भी मिलते जुलते रहते हैं, उनकी मजलिसों में हाजिर होते हैं, अपनी मफादात उनके साथ जोड़े हुए हैं, तो क्या कहते हैं साहब इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले लोग हैं, हम तो दो कौमों के दरमियान जो दूरी है इस्लाम में और कुफ्र में, मुसलमानों और काफिरों में जो दूरी है, उस दूरी को हम पाट रहे हैं। वो उस दूरी को पाट नहीं रहे हैं, हकीकत में अपनी ज़ात को फना कर रहे हैं, अपने आप को अल्लाह के गजब का वो शिकार बना रहे हैं। अला इन्नहुम हुम युफ़सिदून वलाकिन ला यशऊरून, अहले ईमान खबरदार रहो, खबरदार रहो, अला इन्नहुम हुम युफ़सिदून, खबरदार यही फसाद मचाने वाले हैं, वलाकिन ला यशऊरून, लेकिन इन्हें समझ ही नहीं है, अल्लाह ताला ने इनके दिलो दिमाग से खैर व शर की तमीज छीन ली है, तो इन्हें शऊर ही नहीं, इन्हें समझ ही नहीं। وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ, और जब इन लोगों से, ये जो बाज़ लोग हैं यानी मुनाफिकीन, जब इनसे कहा जाता है आमिनु कमा आमन नास, तुम ऐसे ईमान लाओ जैसे सहाबे किराम ईमान लाए, अन्नास से मुराद सहाबे किराम हैं, आमिनु कमा आमन नास, ऐसे ईमान लाओ जैसे सहाबे किराम ईमान लाए, क्योंकि मुसलमानों में सबसे अफजल तरीन लोग जो हैं वो सहाबे किराम हैं, जिन्होंने दीन की खातिर अपना घर बार छोड़ा, अपने रिश्ते नाते छोड़े, अपनी जानों को कुर्बान किया, अपने बच्चों को कुर्बान किया। आप इससे अंदाज़ा कीजिए कि ग़ज़वे बद्र में अबू अबैदा इब्न जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों की तरफ से थे, अबू अबैदा, और उनका बाप जो है जर्राह वो काफिरों की तरफ से था, और वो बार बार सामने आता, और जब भी आता तो दिल आज़ारी की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता, अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी करता, और अपने माबूदों की जय जय लगाता, छोड़ देते, एक मरतबा छोड़ दिया, दूसरी मरतबा छोड़ दिया,
तीसरी मर्तबा जब आया तलवार मार दी और काम तमाम कर दिया। ये जज्बा किसका हो सकता है? ये खालिस मोमिन का हो सकता है। इसीलिए अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु इस उम्मत के अमीन हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकुल उम्मतिन अमीनुन व अमीनु हाज़िहि अल उम्मा अबी उबैदा। हर उम्मत का एक अमीन होता है, एक अमानतदार, और इस उम्मत के अमीन अबू उबैदा हैं। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, ग़ज़वे बद्र के मौके तक। बाद में जब मुसलमान हुए तो उन्होंने कहा कि अब्बा, कई मरतबा आप मेरे तलवार की जद में आए लेकिन आप मेरे बाप थे इसलिए मैंने छोड़ दिया। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने तारीखी जुमला कहा। ऐसे ही सहाबे किराम की फजीलत नहीं है? कहा बेटा, एक मरतबा तुम मेरे तलवार की जद में आते तो देखते क्या होता, तुम खाको खून में होते। एक मरतबा मेरे तलवार के निशाने पे आते तो खाको खून में होते तुम। सहाबे किराम की फजीलत यह है। आज लोग सहाबे किराम की सीरत को दागदार करते हैं। अभी मुहर्रम का महीना गुजरा, एक नापाक जमात ने जो है वो सहाबे किराम पर लान तान किया, और वो सहाबे किराम जिनकी तादाद 1,44,000 से ज्यादा है तकरीबन, इख्तिलाफ के साथ किसी ने 1,13,000, कहीं 1,24,000, कहीं 1,44,000, उन सहाबे किराम को सिर्फ चंद लोगों में समेट दिया, 5 लोगों में समेट दिया और कह दिया बकिया सारे के सारे लोग ईमान वाले नहीं है। देखो कुरान पाक गवाही दे रहा है कि वो सबसे अफजल लोग थे। फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। सुन लो लोगो, अगर तुम इस तरह ईमान लाए जैसे सहाबे किराम ईमान लाए हैं तब तुम हिदायत पर हो, और अगर वैसा ईमान नहीं लाए तो हिदायत पर नहीं हो। तो ऐसे ही मुनाफिकीन से कहा गया वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमना अन्नास, और जब इनसे कहा जाता है ईमान लाओ ऐसे जैसे सहाबे किराम ईमान लाए, क़ालू अनुमिनु कमा आमना सुफहा, तो ये मुनाफिकीन कहते हैं अच्छा, क्या हम ऐसे ईमान ले आए जैसे बेवकूफ लोग ईमान लाए, ये गरीब लोग, ये दबे कुचले लोग ईमान लाए। सहाबे किराम शुरू में जो मोमिन हुए थे वो ऐसे ही थे, गरीब और कमजोर थे। उनके मुकाबले में सरदारान कुरैश, सरदारान यहूदो नसारा और सरदारान मुनाफिकीन मालदार थे। तो ये लोग कहते थे अच्छा, ये बेवकूफ लोग जैसे ईमान लाए हम भी ईमान ले आए। अला इन्नहुम सुफहा, मुसलमानों खबरदार रहो, ये मुनाफिकीन ही बेवकूफ हैं, इन्हें कुछ पता नहीं है। वलाकिल्ला यालमून, और इन्हें सूझबूझ नहीं है, इसलिए पता नहीं कि आखिरत की दायमी जिंदगी के मुकाबले में दुनिया की आरजी दौलत ये चाह रहे हैं तो, और हिदायत के मुकाबले में गुमराही खरीद रहे हैं, तो ये बेवकूफ हुए। कोई हीरा दे करके पत्थर खरीद ले, लोग उसे क्या कहेंगे? पागल है, बेवकूफ है, इसके पास अकल ही नहीं है। ऐसे ही इन मुनाफिकीन का मामला है कि हिदायत हीरा है और कुफ्र पत्थर भी नहीं है। तो अगर ये जलालत पत्थर भी नहीं, अगर ये हिदायत के मुकाबले में जलालत खरीद रहे हैं तो दरअसल यही बेवकूफ हैं। वही कहा अला इन्नहुम सुफहा, खबरदार यही लोग बेवकूफ हैं। वला किल्ला यालमून, लेकिन इनको सूझबूझ है ही नहीं, कुछ जानते ही नहीं। अब ऊपर बताया गया था कि इनका अकीदा ऐसा है, कहते हैं कि हम ईमान लाए जबकि ये मोमिन नहीं। अब इनका किरदार देखिए वइज़ा लक़ुल लदीना आमनू क़ालू आमन्ना, और जब ये अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ले आए। वइज़ा ख़लौ इला शयातीनिहिम, और जब ये अपने शैतानों से मिलते हैं, सरदाराने कुरैश से, सरदाराने यहूद से, सरदाराने मुनाफिकीन से मिलते हैं, क़ालू इन्ना मअकुम, कहते हैं अरे यार हम तो आपके साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, इनसे तो सिर्फ मजाक कर रहे थे बस, हम आपके साथ हैं, इनको बेवकूफ बना रहे थे। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह इनके साथ मजाक कर रहा है। अल्लाह क्या मजाक कर रहा है? यानी अल्लाह इनके मजाक का जवाब दे रहा है। ये अहले ईमान से मजाक कर रहे हैं, अल्लाह दुनिया में भी इनसे मजाक कर रहा है कि इनको जलील और रुसवा कर रहा है।
और आखिरत में भी इनसे मजाक होगा कि हर आदमी को उसका नूर दिया जाएगा, अहले ईमान को नूर दिया जाएगा, किसी का नूर पहाड़ के मानिंद होगा, किसी का नूर खजूर के दरख्त के मानिंद होगा, किसी का नूर और मुख्तलिफ अंदाज में अहले ईमान को नूर दिया जाएगा, वो अपने नूर की रोशनी में चल रहे होंगे। यसा नूर बैनादीम वो भी ईमान ही, उनका नूर उनके दाएं और उनके सामने से चल रहा होगा और उसी की रोशनी में वो चलेंगे। अल्लाह ताला हमारे तमाम हाजरीन को क़यामत में भरपूर नूर अता फरमाए और तमाम सामईन को भी पूरा पूरा नूर अता करे। वहाँ क्या होगा, मुनाफिकीन को भी शुरू में नूर दिया जाएगा और जैसे ये थोड़ा सा चले कि इनका नूर गायब ख़त्म हो जाएगा, अब ये अंधेरे में भटकने लगेंगे, मुसलमान इनको देखकर घबरा जाएंगे, दुआ करने लगेंगे रब्बना अतमिल लना नूरना वाग़फिर लना, अल्लाह हमारे नूर को पूरा पूरा कर दे, ऐसा ना हो कि जैसे इनकी रोशनी छिन गई हमसे भी छिन जाए। मोमिन तो हर हाल में अल्लाह से डरते हैं। फिर ये मुनाफिकीन क्या कहेंगे कि थोड़ी देर रुको, हाँ ये कुल मुनाफिकून और मुनाफिकात उन्ज़ुरून नक्तबिस मिन नूरिकुम, जब मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें कहेंगे ऐ मुसलमानों जरा ठहरो, हम तुम्हारे नूर से जरा हम भी फायदा उठा लें, हमारे पास टार्च नहीं है, तुम्हारे टार्च की रोशनी में हम भी चले चले। टीलर जो वरा कहा पीछे चले जाओ, पीछे देखो शायद नूर मिले, और फिर वहां एक दीवार हायल कर दी जाएगी और ये वो अंधेरे में भटक रहे होंगे। तो ये मजाक होगा, ये जो अहले ईमान से मजाक कर रहे हैं अल्लाह इनसे मजाक कर रहा है, यानी इनके अमल का जवाब दे रहा है। अल्लाह क्या मजाक करेगा, अल्लाह तो मुअज्जज़ मुकर्रम उसकी शान अज़ीम है, इनके मजाक का जवाब दे रहा है। वह मुद्दू फी तुग़यानिहिम, और इनको इनकी सरकशी में बढ़ाए चला जा रहा है, ढील दिए चला जा रहा है, या महूर वो भटकते जा रहे हैं, वो सुधर नहीं सकते। उलाइकल्लज़ीन अश्तरू ज़लालत बिलहुदा, यही वो बदबख्त लोग हैं जिन्होंने हिदायत को जिन्होंने गुमराही को हिदायत के अवज खरीद लिया है, यही वो महरूमुल किस्मत मुनाफिकीन हैं जिन्होंने गुमराही को हिदायत के अवज खरीद लिया है। फमा रबहत तिजारतहुम, तो इनकी तिजारत नफा बख्श नहीं रही। हुमा कानू मुहतदीन, और ये हिदायत भी नहीं पा सकते, इसलिए कि हिदायत तो अल्लाह का वो खुसूसी अतिया है जो अल्लाह ताला अपने मखसूस बंदों को देता है, अम्बिया को, सिद्दीकीन को, शहदा को, सवालहीन को, आम अहले ईमान को अता फरमाता है, और उससे महरूम कर दिए जाते हैं कुफार, और उससे महरूम कर दिए जाते हैं ये मुनाफिकीन, ये सब महरूम कर दिए जाते हैं। तो इन्होंने गुमराही खरीद ली है हिदायत के अवज, इसलिए इनकी तिजारत नफा बख्श नहीं रही और ये हिदायत पा भी नहीं सकते। मसल उनका मसल लजीज तो कदाना, उनकी मिसाल उस शख्स की सी है, मुनाफिकीन की मिसाल दी गई, अल्लाह ताला मिसाल देके समझाता है। मसल उनका मसल लजीज तो कदाना, इन मुनाफिकीन की मिसाल उस शख्स की सी है जिसने आग रोशन किया, अंधेरे में जंगल में है, अंधेरा है, घूम अंधेरा है, राह सुझाई नहीं देता, उसके पास रोशनी का कोई सामान भी नहीं है कि किसी से कुछ मदद मिल गई और उसने आग रोशन किया। अब जब आग रोशन हुई तो आसपास का माहौल मुनव्वर हो गया, अच्छा लगा। फिर क्या हुआ, मसल उनका मसल लदिस्तो कदनारा, इन मुनाफिकीन की मिसाल उस शख्स की है जिसने आग रोशन किया, आग जलाया। फलम्मा अफात माहौलहु, जब आग ने अपने आसपास के माहौल को रोशन कर दिया, ज़हब अल्लाहु बिनूरिही, उस रोशनी से फ़ायदा उठाने लगा, उस रोशनी से मानूस हो गया, उस रोशनी में उसने अपने आप को देखा कहाँ खड़े हैं, कहाँ खतरात है, कहाँ हमने सारी चीज़ें जान गया। अचानक अल्लाह ताला उसकी रोशनी को ले गया, ज़हब अल्लाहु बिनूरिही, अल्लाह ताला उसके नूर को ले गया। वतरकहुम फी ज़ुलुमात, और उनको तारीकी में छोड़ दिया, वो देख नहीं सकते। शुरू में बाज़ मुनाफिकीन ऐसे थे जिनको ईमान की दौलत मिली और फिर वो पलट गए, अब्दुल्ला इब्ने उबै इब्ने सलूल के साथी हो गए। तो शुरू में ईमान की दौलत मिली, गोया रोशनी मिल गई थी, अब जब वो कुफ्र की तरफ पलट गए तो गोया वो रोशनी उनसे छिन गई, फिर वो कुफ्र की तरफ चले गए, अंधेरे में चले गए। सुम्म बुक्म उम्य,
ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, तो अब ये देख भी नहीं सकते। जैसे आदमी अंधेरा छा जाए लेकिन सुनता हो तो लोग दूर से आवाज दे दें, इस रास्ते से चले आओ। आदमी कुछ बोल सकता हो, अंधेरा हो गया तो आवाज लगाएगा, अरे भाई मेरी मदद करो, तो लोग बढ़ करके उसको सहारा दे दें। लेकिन ये गूंगा है, बोल नहीं सकता, देख रहा हो तब भी देखे कि कहीं दूर रोशनी है तो चला जाए, लेकिन अंधा है। तो अब जब गूंगा है, बहरा है, अंधा है, तो हिदायत पूरी तरह चली गई, इससे कुछ नहीं हो सकता। इसीलिए फरमाया फहुम ला यरजिऊन, अब ये हिदायत की तरफ लौट ही नहीं सकते। ऐसे महरूमुल किस्मत हैं कि हक को ये देख नहीं सकते, तो ये लौट गए। औ कसय्यिब मिनस समा, लौट नहीं सकते। औ कसय्यिब मिनस समा, या ये इनकी मिसाल आसमान की बारिश की है। फीही ज़ुलमातु व रअदु व बर्क, जिसमें तारीकी है, कड़क है, बिजली है। यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम, जब बिजली चमकती है और बादल गरजते हैं तो ये उंगलियां अपने कानों में ठूस लेते हैं जहां तक ठूस सकते हैं। क्यों? मौत के डर से, हज़र अल मौत, कहीं मौत ना आ जाए। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, सच्ची बात यह है कि अल्लाह ताला काफिरों को घेरे हुए है। ये भागकर जा कहां सकते हैं? ये मुनाफिकीन कहां जा सकते हैं? यकादुल बर्क को यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली इनके निगाहों को उचक ले। कुल्लमा अज़ालहुम मशौफी, ये बिजली जब जब रोशन होती है तो ये चलने लगते हैं। वइज़ा अज़लमा अलैहिम, और जब तारीकी छा जाती है तो खड़े हो जाते हैं। इनकी हालत यही है कि जब अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को गलबा देता है तो थोड़ा मुसलमानों के साथ दो कदम चल पड़े, लेकिन जब आजमाइश होने लगती है, पकड़ होने लगती है, तो फिर उसी जगह खड़े हो जाते हैं और फिर मुसलमानों से दूरी बनाने लगते हैं। वमिन अन्नासी मन यअबुदुल्लाह अला हर्फ, लोगों में से बाज वो हैं जो अल्लाह की इबादत एक किनारे पर कर रहे हैं। अगर उनको भलाई मिल रही है, नसाबत हो खैर इत्मान नबी, भलाई मिली खुश, और अगर कहीं तकलीफ आ गई किनारे चले गए। बिल्कुल वैसे ही जैसे मीठा मीठा हप, कड़ुआ कड़ुआ थू, वही वाली इनकी बात है। तो ये भाग कर जा कहां सकते हैं? खड़े हो गए। वलौ शाह अल्लाह लज़हब बिसमिहिम व अबसारिहिम, अल्लाह चाहे मानवी तौर पे इनकी कुव्वते समात, इनकी कुव्वते गोयाई, इनकी कुव्वते बसारत, इनकी कुव्वते तफकीर खत्म हो गई, लेकिन जाहिरी तौर पे भी अल्लाह ताला अगर चाहे तो इनके इनके कानों को, उनकी आंखों को ले जाए, जाहिरी तौर पे खत्म कर दे। और ये कह करके गोया उनको मौका दिया गया कि संभल जाओ, और हम तमाम लोगों को मौका दिया गया कि संभल जाओ। फिर कहा गया इन्नल्लाह अला कुल्ल शयइन कदीर, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, ये मुनाफिकीन के ताल्लुक से कुरान पाक का वो बयान है जो हर्फ बहर्फ हर ज़माने में साबित हो रहा है। रसूलुल्लाह वसल्लम के ज़माने से लेकर हमारे ज़माने तक और क़यामत तक साबित हो रहा है। अल्लाह ताला इस उम्मत को मुनाफिकीन के शर से महफूज रखे। अल्लाह ताला हम मुसलमानों को दीन पर पूरी तरह से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें काफिरों से चौकन्ना रहने की और होशियार रहने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला काफिरों और मुनाफिकीन के ख़िलाफ़ हमारी मदद फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.